तो दोस्तों, आपने बर्ड्स के नेट तो देखे ही होंगे। जी हाँ दोस्तों, बर्ड्स के नेट जो कि ज़्यादा से ज़्यादा कितने इंच के होते होंगे? 8 से 7 इंच के, है ना दोस्तों। लेकिन दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक बर्ड ऐसा है जिसका नेस्ट बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है। इस बर्ड का नाम हमिंग बर्ड है। और दोस्तों, इसका नेस्ट की साइज़ बताने के लिए मैं आपको एक पिक दिखाता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, इस पिक में एक चाबी रखी हुई है इस नेस्ट के ऊपर। और आप देख सकते हो नेस्ट कितना सा है यार, मतलब ज़्यादा 1 या 2 इंच का ओनली, 1.5 इंच का मान लीजिए तो। और इसके जो अंडे हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं, है ना दोस्तों, एक कमाल की बात। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको इन्फॉर्मेशन? एक लाइक करके ज़रूर बताना।